हेलो फ्रेंड्स, थॉट ऑन ह्यूमन नेचर में टाइप ऑफ फ्रेंड्स की सीरीज में आज हम जानेंगे सेकंड टाइप ऑफ फ्रेंड्स के बारे में। गुड मॉर्निंग टू एवरीवन, मे द पीस बी ऑन यू। टुडेज सेकंड टाइप ऑफ फ्रेंड्स इज ब्रांच्ड पीपल। फर्स्ट टाइप वाज लीफ पीपल, second type is branch people. In branch people, they look strong but they break away when things get tougher. They stay for a while but when life gets harder, they disappear from your life. Third type I'll explain tomorrow. In Hindi, पेड़ों की शाखा के जैसे लोग, वे मजबूत दिखते हैं लेकिन मुश्किल हालात में वे टूट जाते हैं। वे कुछ समय तक टिकते हैं लेकिन जब जिंदगी मुश्किल हो जाती है तो वे आपकी जिंदगी से गायब हो जाते हैं। तीसरे टाइप के बारे में हम लोग नेक्स्ट वीडियो में जानेंगे। तब तक के लिए हैव अ ग्रेट डे। लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। इफ यू लाइक द वीडियो, काइंडली शेयर इट more and more and subscribe my channel and appreciate with a comment. Thank you. Have a great day.